नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडियन स्टडी की हिंदी यूट्यूब चैनल पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में 5 मई 2018 की सारी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को कवर किया गया है जो आपके आने वाले एग्जाम्स, रेलवे, यूपी पुलिस कांस्टेबल, एसएससी और बैंक्स, इन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल इंडियन स्टडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इस लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो एक बेल आइकन बनकर आएगा, इस बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा क्योंकि ऐसा करने से प्रतिदिन अपलोड होने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा क्योंकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है और अच्छी वीडियो बनाने का। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। किस देश की कंपनी इहेग इग्रेट ने 1374 ड्रोन उड़ाकर एक साथ सर्वाधिक ड्रोन उड़ाने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया? पहला ऑप्शन से आपका चीन, दूसरा ऑप्शन से आपका जापान, तीसरा ऑप्शन से आपका नेपाल और लास्ट ऑप्शन से भारत। तो दोस्त आपका सही उत्तर है ए, चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस हाई कोर्ट ने हाल ही में सिख छात्रों को सीबीएसई द्वारा आयोजित मेडिकल प्रवेश परीक्षा एनईईटी के दौरान कड़ा और कृपाण के ले जाने की अनुमति दे दी? पहला ऑप्शन से आपका पटना हाई कोर्ट, दूसरा ऑप्शन से आपका दिल्ली हाई कोर्ट, तीसरा ऑप्शन से आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है बी, दिल्ली हाई कोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। किस देश के रक्षा विभाग ने सुरक्षा कारणों के मद्देनजर देश के सभी सैन्य अड्डों पर चीनी फोन, हुवाई और जेडटीआई की बिक्री पर रोक लगा दी? पहला ऑप्शन से आपका नेपाल, दूसरा ऑप्शन से आपका चीन, तीसरा ऑप्शन से आपका अमेरिका और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों रूस। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। विख्यात जासूसी उपन्यासकार कोट्टायम का 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस भाषा से जुड़े थे? पहला ऑप्शन से आपका तेलुगु, दूसरा ऑप्शन से आपका मलयालम, तीसरा ऑप्शन से आपका तमिल और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों हिंदी। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका बी, मलयालम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। किस बैंक के निदेशक मंडल ने राधा कृष्णन नायर को 5 साल के लिए बैंक का अतिरिक्त निदेशक नियुक्त किया? पहला ऑप्शन से आपका आईसीआईसीआई बैंक, दूसरा ऑप्शन से आपका देना बैंक, तीसरा ऑप्शन से आपका एक्सिस बैंक और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, आईसीआईसीआई बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के सदस्यों द्वारा हाल ही में किस वर्ष तक शिपिंग से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को रोकने हेतु समझौता किया गया? पहला ऑप्शन से आपका 2040, दूसरा ऑप्शन से आपका 2030, तीसरा ऑप्शन से आपका 2050 और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों 2025। तो दोस्त आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, 2050। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। डिजिटल हस्ताक्षरित भूमि रिकॉर्ड रसीदें प्रदान करने वाला पहला भारतीय राज्य निम्न में से कौन है? पहला ऑप्शन से आपका बिहार, दूसरा ऑप्शन से आपका झारखंड, तीसरा ऑप्शन से आपका मध्य प्रदेश और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों महाराष्ट्र। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका डी, महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। निम्न में से किस शहर ने आपदा जोखिम न्यूनीकरण डेटाबेस हेतु डेटा आवश्यकताएं एवं राष्ट्रीय कार्यशाला की मेजबानी की है? पहला ऑप्शन से आपका नई दिल्ली, दूसरा ऑप्शन से आपका पटना, तीसरा ऑप्शन से आपका रांची और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों जयपुर। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। विश्व प्रेस फ्रीडम दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों आपका आंसर होगा 3 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। हाल ही में किस कृषि योजना को 12वीं पंचवर्षीय योजना से आगे यानी वर्ष 2017 से 2018 से वर्ष 2019 से 2020 तक जारी रखने को स्वीकृति दे दी गई है? पहला ऑप्शन से आपका जागृति ज्योति योजना, दूसरा ऑप्शन से आपका राष्ट्रीय कृषि कल्याण योजना, तीसरा ऑप्शन से आपका हरित क्रांति कृषि योजना और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों किसान विकास कल्याण योजना। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, हरित क्रांति कृषि योजना।
दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।